हे दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल के यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करिए हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का टेक्निकल किड यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आप लोगों ने मुझे इतना सारा प्यार और सपोर्ट दिया, इसलिए आप लोगों का दिल से शुक्रिया। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि दोस्तों अगर आपको कॉल कर रहा है तब आपके मोबाइल के अंदर सिंपली रिंगटोन ही बजती होगी। लेकिन दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर सपोज के मान लीजिए कि मैंने आपको कॉल किया तो आपके मोबाइल के अंदर रिंगटोन तो बजेगी, साथ में वीडियो भी चालू होगा जो आप लोगों ने सेट किया होगा। तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप अपने मोबाइल के अंदर वीडियो कॉलर ट्यून यानी कि वीडियो रिंगटोन सेट कर सकते हो। तो दोस्तों, इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों, अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना, और टेक्निकल किड को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना। तो चलो गाड़ी में बैठ जाओ, वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो जी दोस्तों, डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने आपको एक लिंक दे दी है, उस एप्लीकेशन का नाम है विंग। उस एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल कर लेना है। तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आपको पूरी डिटेल दिखाने वाला हूँ कि किस तरह से आप अपने मोबाइल के अंदर वीडियो रिंगटोन लगा सकते हो। जैसे कि दोस्तों, यहाँ पर आपको देख रहे हो, यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जिसके अंदर डायटोनिक, रॉक, रैक, पपीज, और साथ में बताना चाहूँगा दोस्तों, आपको बहुत सारे ऐसे ऑप्शन है जिसके अंदर इंटरेस्टिंग भी है। जैसे कि मैंने अभी एक यहाँ पर एक वीडियो रिंगटोन सिलेक्ट की हुई है। जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि माई रिंगटोन, वो मैंने अभी सिलेक्ट किया हुआ है। और अभी मैं आपको डेमो करके दिखाने वाला हूँ। जैसे कि मैंने अभी मेरी मम्मी का एक नंबर है, उससे मैं अपने मोबाइल के अंदर कॉल लगा रहा हूँ। तो आप अभी देखना कि किस तरह से मेरी रिंगटोन बजेगी। तो दोस्तों, आप अभी देख पा रहे हो कि मेरी जो रिंगटोन है बहुत ही इंटरेस्टिंग लग रही है मुझे। और मुझे तो हाँ, डेफिनेटली मुझे तो मज़ा आने वाला है। जैसे कि ये रिंगटोन आप देख रहे हो, मेरी रिंगटोन, तो ये दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग है। ये तो मैंने सिर्फ आपको एक डेमो बताया कि ये वीडियो आप अपने मोबाइल के अंदर डाल सकते हो एज अ कॉलर ट्यून, एज अ रिंगटोन मिल जाएंगे। जैसे कि यहाँ पर आप नीचे जैसे जाओगे तो आपको बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर आपको इस तरह से मिल जाते हैं। एक और मैं आपको दिखाना चाहूँगा, अगर कोई मुझे इंटरेस्टिंग मिलता है तो मैं अभी आपको दिखाने वाला हूँ। ओके, जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हो बॉलीवुड भी लिखा हुआ, तो बॉलीवुड पे भी जैसे आपने सिलेक्ट किया तो आपको बॉलीवुड के जो गाने हैं वो सारे ओपन हो जाएंगे। ओके ओके, यहाँ पर देख पा रहे हो कि बॉलीवुड के जो गाने हैं वो सब ओपन होने वाले हैं धीरे धीरे। एक्चुअली अभी नेट की थोड़ी स्पीड कम हो गई है, क्या मालूम मुकेश भाई को क्या हुआ है कि मेरे नेट की स्पीड कम कर रहे जियो की। ओके, तो जैसे कि दोस्तों आप देख पा रहे हो कि मैंने सनी लियोनी की जो लेला हो जो रिंगटोन है, वीडियो रिंगटोन है, वो मैंने अपने मोबाइल पे सेट कर दिया है। ओके, तो दोस्तों जैसे कि अगर किसी ने भी अगर मेरे मोबाइल पे कॉल किया तो ये जो लेला हो जो वीडियो रिंगटोन है वो मेरे मोबाइल पे ऑटोमेटिक बजने लगेगी। तो मैं अभी आपको एज अ डेमो करके भी दिखा देता हूँ उसके लिए भी, कि मेरे मोबाइल पे सनी लियोनी जो है वो कैसे अपना बदन हिलाती है, दिलाती है, क्या करती है, मैं अभी देख लेता हूँ मैं। तो दोस्तों, मैंने बताया वैसे मैं आपको डेमो करके दिखाने वाला हूँ। तो उसके लिए आपको टेस्ट कॉल पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आपने टेस्ट कॉल पे क्लिक किया तो आपके मोबाइल पे सनी लियोनी इस तरह से डांस करने लगेगी और अपना पूरा बदन जो है वो आपको दिखाने लगेगी, देखो मेरा ये बदन ऐसा है, मेरा फ्रंट पार्ट ऐसा है, मेरा बैक का पार्ट ऐसा है। इस तरह से आप अपने मोबाइल के अंदर किसी भी वीडियो रिंगटोन बना सकते हो आपके मोबाइल के अंदर। तो आई होप कि दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो इस सनी लियोनो अपने व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर शेयर कर दो, अपने दोस्तों के साथ कैसे शेयर कर दो। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलना। तो चलो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। सनी लियोनी को देख लो। तो बाय बाय, टेक केयर। I'm in love with the coco.